अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, वेलकम करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल पे। तो आप सब दोस्त देख सकते हैं पोल्ट्री फार्म जो 1200 चूज़े पर फार्म मुश्तमिल। तो आज हमारे चूज़े का 13 दिन मुकम्मल हुआ। देख सकते हैं 13 दिन के चूज़े की क्या कंडीशन है और किस तरह से एक्टिव है। तो 13 दिन के साथ साथ हमने सिर्फ टेम्परेचर मेंटेनेंस किया हुआ है, फीडिंग दी हुई है और पैड भी बंद कर दिए, दिन में चलाए थे और एक फ़ैन लगातार चल रहा है और 28-29 पे टेम्परेचर रखा हुआ है। ये आप देख सकते हैं। तो किस तरह चूज़ा एक्टिव है और क्या वज़न वेट एवरेज है। तो आप सब दोस्तों से गुजारिश है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ घंटी वाले ऑप्शन को लाजमी फॉलो करें ताकि हमारी हर वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो इंशाल्लाह डेली की अपडेट आपको मिलती रहेगी। तो अभी तक हमारी कोई मेडिसिन नहीं चल रही। हमने 2 वैक्सीन की हुई हैं, 10वें दिन और पहले दिन की थी एंटी के और दूसरी गंबोरों की। तो अभी हम 18वें दिन करेंगे। अभी तक हमारा चूज़ा एक्टिव है, कोई मोटिलिटी नहीं है और चूज़ा डिस्टर्ब नहीं है, मुँह भी नहीं खोल रहा। तो फीडिंग सही कर रहा है, वज़न में एवरेज सही बढ़ा रहा है। तो आप गेस करें 13 दिन के चूज़े की क्या वज़न में एवरेज होगी। तो अभी आपके सामने है चूज़ा किस तरह से एक्टिव है। तो बहुत शुक्रिया। डेली की अपडेट आपको मिलती रहेगी। दुआ में याद रखना, अपना ख्याल रखना। पोल्ट्री फार्म के हवाले से कोई भी क्वेश्चन पूछना है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, हमारे चैनल पे विज़िट कर सकते हैं। इंशाल्लाह पहले दिन से लेकर आखिरी दिन तक चूज़ा मार्केट तक आपको अपडेट मिलेगी। ये देखें चूज़ा चहल पहल कर रहा है पूरे पेन में और फीडिंग भी कर रहा है। तो पानी भी पी रहा है, देख सकते हैं। ये देखें चूज़ा एक्टिव है, चहल पहल कर रहा है, मुंह भी नहीं खोल रहा, इकट्ठा होकर बैठा भी नहीं है, पूरे पेन में जो है ना चहल पहल कर रहा है। तो इस तरह चूज़े को एक्टिव रखने के लिए टेम्परेचर मेंटेनेंस करना ज़रूरी होता है। जितना आप टेम्परेचर मेंटेनेंस करेंगे चूज़े के हिसाब से, चूज़ा मुंह भी नहीं खोले, इकट्ठा होकर नहीं बैठे, फीडिंग करे, चहल पहल करे, तो उससे जितना फीडिंग करेगा वज़न वेट एवरेज सही बढ़ाएगा। तो अभी आप देख सकते हैं किस तरह चूज़ा एक्टिव है और क्या वज़न वेट एवरेज है। वेलकम टू यूट्यूब चैनल आरिफ ज़फ़राबादी व्लॉग। तो आप देख सकते हैं पोल्ट्री फार्म 1200 चूज़े पर फार्म मुश्तमिल। तो आज हमारे चूज़े का 13 दिन मुकम्मल हुआ। 13 दिन के साथ साथ डेली की अपडेट की तरह आप सब दोस्तों के साथ खिदमत में हाजिर हुआ हूँ, देख सकते हैं। तो अभी हमारा चूज़ा 13 दिन का है, क्या वज़न वेट एवरेज है, किस तरह से एक्टिव है, किस तरह से फीडिंग कर रहा है। तो
और ये आप देख सकते हैं पानी लेवल प्रेशर जो हमने जो है ना लेवल रखा हुआ है, ताकि चूज़ा चोंच ऊपर करके पानी पी सके, ताकि नीचे चूच करने से पानी उसमें मुँह में नहीं जाता है तो नीचे ज़ाया हो जाता है। तो अभी देख सकते हैं चूज़ा पानी पी रहा है और चोंच ऊपर करके पानी पी रहा है, और तंग होकर भी पानी नहीं पी रहा, तो नॉर्मल से जो है ना चोंच ऊपर करके पानी पी रहा है। तो इस तरह से हमने फीडिंग के बर्तन भी उठाने थे, लेकिन हमारा 15 दिन वज़न होना है, कल 14वां दिन है, परसों हमारा वज़न होना है। तो हम 8 दिन 15 दिन 22 दिन, तो हमने ऐसे हफ्ते हफ्ते का हमने वज़न चेक करना होता है, पूरे पिन का, पूरे फार्म का 1240 का वज़न वेट एवरेज चेक करना होता है। तो हम अभी से बर्तन उठा देंगे तो 1-2 दिन में हमारा जो है ना फीड चूज़ा रोक देगा, क्योंकि जो नीचे बर्तन रखे हुए खा रहे हैं वो बर्तन उठाते वक्त नहीं खाएगा, तो कम खाएगा, इसलिए हम जो है ना वज़न करके दूसरा वज़न करके बर्तन उठाएंगे। तो उससे जो है ना चूज़ा बेहतर जो है ना लेग पीस के लिए चूज़ा वज़न से बढ़ाता है, और एक्टिव होकर बंदा चूज़ा एक्टिव रहता है खड़े होकर फीडिंग करे तो ये चीज़ भी लाजमन होती है। जैसे चूज़ा ये भी खड़े होकर फीडिंग कर रहे हैं, चूज़ा जो बैठ के खा रहे हैं तो ज़्यादा इशू तो नहीं है, लेकिन ज़्यादा देर टाइम खाएगा तो फिर ये लेग पीस में इसमें मसला बनेगा, ज़्यादा चहल पहल नहीं कर पाएगा। तो बस इसको चहल पहल कराते रहते हैं। जैसे अभी आप देख सकते हैं पूरे पिन में, पूरे फार्म में चूज़ा चहल पहल कर रहे हैं, मस्ती कर रहे हैं, तो चूज़ा एक्टिव है। तो हम जैसे ही दूसरा वज़न करेंगे 15 दिन का वज़न, तो हम जो है ना बर्तन उठा लेंगे। ये ऊपर जो है ना ये लगी हुए हैं रस्सियाँ, इससे बर्तन उठा लेंगे जितना, ताकि चूज़ा खड़े होकर फीडिंग करे, तंग होकर फीडिंग नहीं करे, और चूज़ा लेग पीस में वज़न में एक्टिव रहे। तो ये चीज़ भी लाजमन होता है, ताकि चूज़ा बैठ के फीडिंग नहीं करे, खड़े होकर फीडिंग करे, पानी लेवल प्रेशर और सीधी चूंच ऊपर करके पानी पिए, तंग होकर पानी नहीं पिए। तो बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह डेली की अपडेट आपको मिलती रहेगी, डेली की मुलाकात होती रहेगी, और दुआओं में याद रखना। आप सबको अल्लाह पाक सलामत रखे, खुश रखे। बहुत शुक्रिया। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ घंटी वाला ऑप्शन को लाजमी फॉलो करें, ताकि हमारी हर वीडियो आप तक पहुंचती रहे। बहुत शुक्रिया।